यहाँ पर दूर से आया हुआ गाड़ी है दोस्तों। ये गाड़ी अपने पास पहले आया है। ये जो गाड़ी आता है उससे थोड़ा हैवी पावरफुल गाड़ी है। ये करीबन 2 से 3 घंटा में इस पॉइंट को पूरा कंप्लीट कर सकता है, क्योंकि वो जो गाड़ी आता था वो करीबन 5 मिनट में 1 राड अंदर होता है उसमें, लेकिन इस गाड़ी में 3.5 से 4 मिनट में 1 राड अंदर हो जाता है। ये क्योंकि ऑटोमेटिक गाड़ी है, इसके कारण इसमें काम बहुत फास्ट आता है दोस्तों। ऑटोमेटिक सेंसर गाड़ी है ये। इसमें इतना लेबर लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ता है। इसमें सभी चीज़ ऑटोमेटिक सिस्टम से होता है इस गाड़ी में। इस कारण इसमें बहुत जल्द काम करता है ये गाड़ी। कहीं नरियर है फिर हिला धर हिला ऐसे बढ़िया देख कर करो Thank you.